أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. آمين. جزء نمبر 5، سورة النساء، آية نمبر 67. اذا لا آتيناهم، اور تب البتہ ہم دیتے ان کو، مِلَّدُنَّا اپنے پاس سے، اجرن عظیمہ، اجر عظیم. تو دیکھیے کہ ہم پچھلی آیات کو کافی ڈیٹیل سے ہم کر چکے ہیں الحمدللہ اللہ کے حکم سے، اور جس کسی نے بھی آیت نمبر 66 تک نہیں سنا، ہماری کلاسوں کی ریکارڈنگ موجود ہے. کلاس کے سارے جتنے اسٹوڈنٹ ہیں وہاں، جو بھی پچھلی آیات نہیں سن سکا وہ سنے ضرور، تاکہ اس کو یہ ساری بات سمجھ میں آئے کہ اگلی آیت میں جو 67 ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تب اللہ تعالیٰ انہیں اپنے پاس سے عظیم اجر عطا کریں گے. یہ جو بات ہو رہی نا، وَإِذَا لَا آتَيْنَاهُمْ مِن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، تب اللہ تعالیٰ، یعنی تب البتہ ہم دیتے ہیں ان کو پاس، اپنے پاس سے اجر عظیم. تو آپ یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہم جو آیت پیچھے 66 جو ہے وہ، اس میں ہم مکمل اس بات کی پوری آپ کو بتا چکے ہیں کہ اس کا خلاصہ ہلکا سا میں یہاں بیان کر دیتی ہوں کہ مطلب اگر اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نا کہ اگر ہم لکھ دیتے ان کے لیے بھی کہ یہ جا کر قتل کریں یا پھر گھروں سے نکلیں، لیکن ایسے تو نہیں ہوں گے، اس طرح کے لوگ تو بہت تھوڑے ہوں گے. اگر ایسا تو نہیں لکھا اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں، ان کو تو جو کہا کہ جاؤ نبی کے پاس جا کے معافی مانگو، اور پھر اللہ سے بھی معافی مانگو، اور نبی سے جا کے فیصلے کراؤ، اور پھر اللہ سے بھی معافی مانگو اپنے مطلب سچی نیت کے ساتھ، اور پھر نبی آپ کے لیے دعائیں مغفرت کریں تو آپ کے سارے قصور معاف ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ پھر بہت مہربان ہے، یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر وہ اللہ کی مرضی ہے معاف کرنے کا، لیکن اللہ بہت مہربان ہے اور توبہ قبول کرنے والا ہے. اللہ نے یہ دو الفاظ استعمال کیے تھے کہ توبہ رحیمہ، اور یعنی کہ اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے. تو یہ سب آپ کو کریں، اور پھر یہ کہ اگر وہ نصیحت کیے جاتے ہیں اور پھر وہ اس کو اس نصیحت پر عمل کریں گے اور ثابت قدم رہیں گے، جو نصیحت قبول بھی کریں گے اور ثابت قدمی بھی اختیار کریں گے، نیکی میں استقامت بھی آئے گی، پھر ان کو شکوک شبہات اور یہ شہوات اور ان ساری چیزوں سے باہر نکلیں گے، ان کا دل اللہ کے فیصلوں پر تنگ نہیں ہوگا، اللہ کے فیصلوں کو وہ دل سے قبول کریں گے، تو پھر اس کے بعد پھر اللہ اس آیت میں فرما رہے ہیں. اصل میں یہ ساری پیچھے جو ہم نے آیات پڑھی ہیں، یہ انہیں اسی زمرے میں آ رہی ہے، ساری بات اسی کے سیرے میں آ رہی ہے کہ وَإِذَا لَا آتَيْنَاهُمْ، اور تب یہ ساری باتیں جو میں نے بیان کی پچھلی آیات کا خلاصہ بھی میں نے دیا کہ تب البتہ ہم ان کو اپنے پاس سے پھر اجر عظیم عطا کر دیں گے. یہ ہے اللہ تعالیٰ کا آیت نمبر 67 کا خلاصہ. اصل میں یہ جو چھوٹی آیت ہے یہ پوری اسی کہانی کے اوپر ہے جو ہم پچھلی 66 تک جو ہم نے آیات کی ہیں، یہ انہی اسی تذکرے کا آخری جملہ یہ ہے کہ جب وہ یہ ساری شرائط پوری کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے پاس سے ان پر اپنی رحمت کر دے گا. اور پھر یہ دیکھیے کہ آتیناہم، البتہ ہم دیتے ان کو، ملدنا اپنے پاس سے. آپ یہ دیکھیے کہ اللہ کا پھر کتنا بڑا احسان ہے کہ اپنے پاس سے، یعنی اللہ کا پھر کتنا بڑا اجر ہوگا، اور اجرن عظیمہ، بہت بڑا اجر، یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو کتنے خوبصورت وعدے اور کتنی خوبصورت باتیں اپنے نبی کو بتائیں اور قرآن میں بتائیں اور ہم تک پہنچائیں کہ اس وقت جو یہود تھے، اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہم پچھلا مضمون پڑھتے چلے آ رہے ہیں، یہ یہود کے اوپر ہو رہی نا ساری بات، تو جب ان کے لیے اتنے اپنے توبہ کے دروازے کھلے رکھے اور ان کے سچی نیت سے اگر وہ پلٹ کر آئے، اللہ کی اطاعت کریں، نبی کی اطاعت کریں، اور دل ان کا تنگ نہ ہو نیکی پر، اور اللہ کے حکم کی پاسداری کریں، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بھی اجر عظیم رکھا ہے اپنے پاس. تو یہ دیکھیے کہ سچا کلام ہے، تو اس میں کتنی زیادہ یہ اہم بات ہے. نیکسٹ آیت ہے، وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور البتہ ہم ہدایت دیتے ان کو، وَلَهَدَيْنَاهُمْ، اور البتہ ہم ہدایت دیتے ان کو، صِرَاطًا راستے کی، مستقیمہ سیدھے کی، یعنی ایسے ثابت قدم لوگوں کو پھر جو اللہ کا، جو نبی کی اطاعت کرتے، اللہ کی اطاعت کرتے، دین کے مطابق چلتے، تو
अल्लाह ताला उनको साबित कदमी भी अता करता है, और ऐसे फिर साबित कदम लोगों को हम सिराते मुस्तकीम की रहनुमाई करेंगे। अल्लाह ताला की बात में कितनी मोहब्बत भी है कि फिर जब वो अल्लाह और अल्लाह के नबी का हुक्म मानेंगे और अल्लाह की शरीयत पर अमल करेंगे तो फिर अल्लाह ताला उनको अलबत्ता जरूर सीधे रास्ते की रहनुमाई भी करेंगे। जब अल्लाह की कुछ बातों को लोग मानते हैं ना तो अल्लाह ताला खुश होता है, लेकिन ये रवैया नहीं होना चाहिए कि अल्लाह की कुछ बातों को तो माना जाए और कुछ को बिल्कुल भी ना माना जाए। तो ऐसे में इंसान जो है ना वो अपना जो रास्ता है ना, असल में सही जो रास्ता, उसे गुम कर बैठता है, क्योंकि कुछ तो मानो अल्लाह की है, कुछ अपनी मानो, कुछ दिल की मानो, कुछ नफ्स की मानो, कुछ शैतान की मानो, ऐसा नहीं होता। सब कुछ आपस में मिक्स हो जाता है, सब कुछ धुंधला हो जाता है, सब कुछ रोशन नहीं रहता, सही नहीं रहता, ठीक नहीं रहता, बिल्कुल परफेक्ट नहीं रहता, ये ठीक नहीं है। लेकिन जब इंसान एक हक पर जम जाता है और फिर सही उसको अपने सही रास्ते पर चल पड़ता है, उसको फिर सही चीजें नजर आती हैं, अल्लाह उसकी रहनुमाई करता है, अल्लाह ताला उसकी रहबरी फरमाता है, और जो हिदायत पाएंगे फिर अल्लाह उनकी हिदायत में और इजाफा करता जाएगा, उनका हाथ पकड़ लेगा, अल्लाह ताला फिर उनकी मदद फरमाएंगे। आप ये देखें कि जो हम पीछे तमाम चीजें पढ़ते चले आए कि उन्होंने ये किया, ये अगर वो ये करें, उनको हिदायत का पूरा जो 66 आयत तक हमने पढ़ा उसमें अल्लाह ताला ने वाजे कर दिया कि हम इनके दिलों को जानते हैं, इनके दिलों में हेरा फेरी है, ये नाम के मुसलमान बने फिर रहे हैं, नबी के पास नहीं आते फैसले करवाने, शरीयत के मुताबिक अल्लाह के कानून के मुताबिक ये फैसले नहीं कराते, तो आप इनसे कहें कि ये अल्लाह कह रहे हैं कि आप इनसे नरम गुफ्तगू करें। पिछली आयत का खुलासा कि आप जिस तरीके से भी इनकी कर रहे हैं रहबरी नसीहत वो जारी रखें, हमने इनके दिल का पता है, इनके अंदर ये चीज नहीं है, लेकिन फिर भी अल्लाह ने अपनी रहमत का दरवाजा खुला रखा और ये कहा कि हमने कोई इनके साथ सख्ती तो नहीं की, हम तो इनके साथ नरमी से चल रहे हैं, हम ये तो नहीं कह रहे कत्ल करो एक दूसरे को जैसा बनी इसराइल को कहा था, हम तो ये नहीं कह रहे कि अपने घरों से निकल जाओ जैसा बनी इसराइल को कहा था, अगर ऐसा कहते तो ये तो बहुत ही थोड़े होते मानने वाले, लेकिन फिर भी इनको जो नसीहत की जा रही है अगर वे उस पर वो पक्के हो जाएं और उस पर अमल करें तो अल्लाह ताला उनको साबित कदमी भी अता करेगा, और फिर वला हदाइना हम सिरात मुस्तकीमा, अलबत्ता हम हिदायत देंगे उनको सीधे रास्ते की। तो आप इस पूरी ये जो आज की भी हमने दो आयात के साथ शामिल किए हैं, तो अल्लाह ताला चाहता है ना कि बंदे उसकी तरफ लौट कर आए, ये बात बेशक किसकी हो रही है, यहूद की, लेकिन समझाया किसको जा रहा है, आखिरी इंसान को, आखिरी इंसान तक, जब तक ये किताब इस दुनिया में है अल्लाह ताला की किताब है, अल्लाह ताला की मखलूक जो है, सबको इसकी इससे रहनुमाई लेनी चाहिए, और हम सबको भी अपने लिए भी इन आयात को समझना चाहिए, न कि ये कि वो सिर्फ यहूद के लिए, यानी इंसान अगर भूल जाए, भटक जाए, कभी गलती कर बैठे, कोई इस तरह की जो भी, तो शरीयत के मुताबिक अपनी जिंदगी को बनाए, फैसले अल्लाह की रजा के मुताबिक करे तो ये अल्लाह की अतात है, अल्लाह के फैसलों पे राजी रहे ये अल्लाह की अतात है, अपनी जिंदगी अल्लाह की रजा के मुताबिक, कुरान के मुताबिक, नबी की सुन्नत के मुताबिक, और नबी जो शरीयत लेकर आए हैं उसके मुताबिक गुजारे तो ये अल्लाह की अतात भी है, रसूल की अतात भी है, और फिर उस पर अल्लाह राजी भी होता है और उनके लिए खैर के फैसले फरमाता है, उन्हें साबित कदम रखता है, उन्हें अल्लाह अजर अजीम के वादे कर रहा है, और अल्लाह ताला उन्हें सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक भी देता है, आइंदा भी उन्हें नेक अमाल करने की ताकत भी देता है। तो यहाँ तक हमारी ये आयत 68 कंप्लीट हुई, अगली आयत पर जाती हूँ, आयत नंबर 69 पर, वमई युतिअल्लाह, और जो कोई अतात करेगा अल्लाह की, व रसूला और रसूल की, फाउलाइका, तो यही लोग, मा अल्लजीना, उन लोगों के साथ होंगे, अनअमल्लाहु, इनाम फरमाया अल्लाह ने, अलैहिम, जिन पर, मिनन नबीयीना, नबियों में से, मिनन नबीयीना, नबियों में से, वस्सिद्दीकीना, और सिद्दीकीन में से, वशुहदाई, और शहीदों में से, वस्सालिहीन, और सालिहीन में से, वहसुना, और कितने अच्छे हैं, उलाइका, ये सब लोग, रफीका, दुरुस्त। तो आप देखिए कि आयत नंबर जो 69 है ना उसमें तो एक खुशखबरी है, यहाँ तो अल्लाह ताला खुशखबरी दे रहे हैं कि सारे जो है ना सबक में अल्लाह के साथ, आप ये देखिए इस पूरे में जब हम पीछे हम ये जो पूरा मजमून पढ़ते चले आ रहे हैं, आप ये देखिए कि इसमें अल्लाह ताला का की अतात का जिक्र आया, साथ रसूल की अतात का जिक्र आया, यानी अल्लाह के जिक्र के साथ इस पूरे सबक में किसका जिक्र आया, रसूल का जिक्र आया, वमन युति अल्लाह वर रसूल फाउलाइका मअल्लजीना अनअमल्ला,
और जो कोई इताअत करेगा अल्लाह की और रसूल की, वमन युति इल्लाह वर रसूला, यानी इधर अल्लाह की इताअत और साथ ही रसूल की इताअत, तो फिर अल्लाह ताला तो यही लोग होंगे, ये जो लोग होंगे जो अल्लाह और रसूल की इताअत करेंगे, फिर अल्लाह ताला उनको इनाम अता फरमाएगा, जैसा कि फिर अलैहिम मिनन नबीना, जैसे नबियों में से, वैसे सिद्दीकीन सिद्दीकों में से, और शहादा शहीदों में से, और सालिहीन में से, वह हसुना, और कितने अच्छे थे, कितने अच्छे हैं ये लोग, उलाई का रफीका, ये सब लोग दोस्त होंगे। तो आप ये देखिए कि कितनी बड़ी बात कह दी अल्लाह ताला ने, और कितनी खूबसूरत बात कह दी, कि फिर इसका आम लफ्जों में एक मफहूम बयान करें। मैं इसकी एक एक चीज को आगे खोलती हूँ इंशाल्लाह, कि देखिए ये सारी बात जो हम पीछे पिछली आयत में मजमून पढ़ते चले आ रहे हैं, कि अगर वो अल्लाह उनके दिलों को जानता है, पीछे अल्लाह ने उनको कितनी रियायत दी कि अल्लाह ने अपनी नबी से कह दिया कि उनके साथ अपनी नसीहत का अमल जारी रखो, अच्छी बात कह के, जो अच्छी बात ऐसी कि जो उनके दिल पर असर करे, फिर अल्लाह ताला ने उनको दिखा दिया, बता दिया नबी को कि हमारी नजर इनके दिलों पर है, हमें पता है, फिर अल्लाह के नबी अल्लाह ने ये भी बता दिया कि हम इनके साथ कोई सख्ती नहीं कर रहे, फिर ये कि अगर ये फिर भी अपने ईमान पर आ जाते हैं, अल्लाह के नबी को भी राजी करते हैं और अल्लाह के रसूल की अतात करते हैं और अल्लाह की अतात करते हैं, यानी कि शरीयत पर अमल करते हैं, तो फिर अल्लाह ने अजर अजीम भी अता करेगा, सिराते मुस्तकीम पे भी चलाएगा। और बात यहाँ खत्म नहीं हो रही, अगली आयत 69 में अल्लाह ने और बड़ी खुशखबरी दे दी कि जो अतात करेगा अल्लाह की और जो अतात करेगा फिर रसूल की, तो फिर अल्लाह ताला इनको इनाम भी फरमाएंगे। तो आप ये देखिए कि यहाँ कितनी बड़ी खुशखबरी है, जहां भी आप देखें पूरे सबक में अल्लाह के, यहाँ पर आगे मैं उसको वाजे करती हूँ कि खुशखबरी भी कितनी बड़ी है, उस खुशखबरी को तो अभी मैं बताती चलूँ, लेकिन साथ ही मैं आपको ये बताती चलूँ कि सारे सबक में आपने नोटिस किया कि जहाँ अल्लाह की अतात का जिक्र है साथ रसूल का जिक्र है। तो अब कोई ये ना समझे, यहाँ पे मैं ये एक वजाहत ये कर दूं कि अल्लाह के साथ रसूल का जो जिक्र है वो इसलिए है कि देखिए, मतलब अल्लाह के साथ हम किसी और का जिक्र नहीं ना करते, तो अगर करते हैं तो वो शिर्क हो जाता है, लेकिन नबी का जिक्र जो है वो शरीयत के हिसाब से आया ना, रसूल का जो जिक्र आया, ये वर रसूल, यहाँ पे वमन युति इल्लाह वर रसूल, रसूल अल्लाह की शरीयत लेकर आता है, अल्लाह की अतात करो रसूल की अतात करो, तो किसी के जहन में ये सवाल पैदा ना हो जाए, इसलिए मैं ये वजाहत कर रही हूँ कि अल्लाह की अतात और साथ रसूल की अतात का जिक्र क्यों है, क्योंकि रसूल कोई अपनी तरफ से बात नहीं बता रहे, रसूल अल्लाह ही की बताई हुई शरीयत बता रहे, तो वो अल्लाह ही की बात बता रहे हैं, वो अल्लाह अपनी तरफ से कोई चीज नाफिज नहीं कर रहे, क्योंकि शरीयत जो है वो रसूल को मिलती है, नबी तो वो पैगाम को आगे पहुंचाता है। और जो शिर्क है ना, उसकी तारीफ भी मैं आपको बता दूं कि शिर्क क्या होता है, कोई मतलब यहाँ पर अल्लाह की जात के साथ शिर्क नहीं हो रहा, असल में शिर्क जो होता है ना उसकी तारीफ ये है कि वो अगर कोई अल्लाह की जात के साथ किसी को शरीक कर दे, या उसकी सिफात के साथ शरीक कर दे, या उसकी रबूबियत के साथ कोई शरीक कर दे, या उसके इख्तियारात के साथ किसी को शरीक कर दे, या जो अल्लाह के हुकूक है उनके साथ किसी को शरीक कर दे, तो ये होता है किसी को शरीक करना या बराबर करना, तो ये फिर शिर्क होता है। लेकिन आप ये गौर कर लें और नोट कर लें कि दो तरह के काम होते हैं, कौन कौन से, एक होते हैं कौनी और एक होते हैं शरई, कौनिया और शरैया। अल्लाह के जो कौनी हुक्म में नबी जो हैं वो शरीक नहीं है अल्लाह, ठीक है, कौनी जो है वो कायनात से मुतल्लिक है, कौनी कौनी जो है कायनात से मुतल्लिक है, उसमें कायनात की साख्त है, बनावट है, रिस्क है, उसमें सारी दुनिया है, चीजों को चलाना है, चीजों को जिंदा रखना है, मारना है, ये सारे के सारे उमूर जो है ना, ये सब कौनिया है, और इनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अल्लाह के साथ शरीक नहीं होंगे, क्योंकि अल्लाह की मर्जी है वो कायनात में किसको जिंदगी बख्शे, अल्लाह की मर्जी है वो किसको मौत बख्शे, वो कायनात कितनी बड़ी बनाए, कितनी बड़ी उसने बनाई है, क्या पहाड़, क्या दरिया, क्या चांद, क्या सूरज, वो जिस तरह मर्जी चलाए, ये सब कौनी है, नजर भी आती है कौनी, जो ये सब अल्लाह की बनाई हुई तख्लीक है, इसमें नबी शामिल नहीं है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें शामिल नहीं है, ठीक है, लेकिन जो उमूरे शरिया है, शरिया समझ रही है ना, जो शरीयत से मुतलिक है, उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अल्लाह के साथ शरीक है और वो शिर्क नहीं है, कि अगर यहाँ पर ये बात हो रही है ना, वमन युति इल्लाह वर रसूल की, अल्लाह की अतात करो और साथ रसूल की अतात करो, क्यों, क्योंकि अगर जो कौनिया चीजें जो नजर आ रही है, चांद तो हम ये तो नहीं कह सकते चांद अल्लाह ने भी बनाया और रसूल ने भी बनाया, नहीं वो हम पहाड़ अल्लाह ने नहीं, ये नहीं कह सकते हम, क्योंकि जो नजर आ रही है ना चीजें कायनात की, सब अल्लाह की तखलीक है, हम अल्लाह की तखलीक, अल्लाह के काम, अल्लाह के मामला, इसमें कहीं भी हम रसूल को शरीक नहीं कर रहे, रसूल का जिक्र कहाँ पे आया आयात में, सिर्फ शरई आयात के अंदर।
ठीक है, अमूरे शरैया में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह साथ हैं। आपने नोटिस किया होगा कि हर जगह पर ये बात आ रही है। तो क्यों? इसलिए कि शरीयत नबी के जरिए, रसूल के जरिए पहुंचती है ना। हमारे नबी जो थे वो आखिरी रसूल भी तो थे ना, तो लिहाजा शरई अहकाम में हर जगह पर आएगा कि अल्लाह की अताअत करो और रसूल की अताअत करो। जितने भी शरई हुक्म है शरीयत के मुताबिक, ये नोट कर लें और दोबारा सुन लें, जितने भी शरई हुक्म अहकाम हैं जिसमें शरीयत वाजे हो रही है और उसके हुक्म दिया जा रहा है, उसमें ये फरमाया जा रहा है अल्लाह की अताअत करो और रसूल की अताअत करो। बल्कि यहाँ तक आता है कि जो रसूल की अताअत करता है वो दरअसल अल्लाह की अताअत करता है, ठीक है, और जो अल्लाह और रसूल की अताअत करेगा वो उन लोगों के, यहाँ पे फरमाया ना, वा मन युति अल्लाह व रसूल फाउलाइका मा अल्लजीना अनअमल्लाहु अलैहिम अलैहिम। तो आप ये देखिए कि जो अल्लाह और रसूल की अताअत करेगा वो उन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने दुनिया और आखरत में इनाम किया है, खास तौर पर आखरत में इनाम किया है। जो कितनी बड़ी बात, अब आपको पता लगी खुशखबरी क्या थी, जो मैं कह रही हूँ ना कि इस आयत में खुशखबरी दे रहा है अल्लाह। क्या खुशखबरी दे रहा है अल्लाह? कि जो अल्लाह और रसूल की अताअत करेगा, और मैंने अताअत का भी आपको बता दिया कि जो कौनिया चीजें हैं उनमें रसूल शामिल नहीं है, लेकिन जो शरीयत है, शरीयत अल्लाह ने जो नाफिज की है तो रसूल पर उतारी ना, कि आप जाके बंदों को ये हुक्म बताएं कि ये करना है इस तरीके से, ये अल्लाह की हदूद है, ये शरीयत है, और इस तरह ये नहीं करना। ये जो शरई मामलात हैं उसके अंदर आपने रसूल की बात मानी तो इनडायरेक्टली आपने अल्लाह की बात मानी। आपने अगर रसूल की अताअत की तो दर हकीकत आपने अल्लाह की अताअत की, क्योंकि वो अल्लाह ही के हुक्म बता रहे हैं ना। रसूल पर शरीयत, शरीयत नाफिज होती है, नाजिल होती है, जो भी मतलब शरीयत का अमल है वो रसूलों को दिया जाता है। नबी तो एक उसी शरीयत को आगे बढ़ाते हैं, कई नबी आए और कई रसूल आए, रसूलों पर शरीयत उतारी गई। नबी जो होता है ना, वो जैसे अगर एक रसूल था, एक रसूल थे और फिर उसके बाद नबी आया, तो नबी के ऊपर तो शरीयत नहीं उतरेगी, बल्कि वो पीछे वाले रसूल की शरीयत की पैरवी करेंगे और आगे लोगों को यही हुक्म देंगे कि भाई इसी को मानो। लेकिन जब रसूल आता है तो उस पर शरीयत उतरती है। तो जो शरीयत, जो अल्लाह ताला हमारा जो आखिरी कलाम है, कुरान पाक आखिरी किताब है, तो इसके बाद तो ना कोई रसूल आने वाला, ना कोई किताब आने वाली, ना कोई शरीयत आने वाली है। तो हमारे नबी जो हैं वो रसूल भी है ना, शरीयत भी लेकर आए हैं। तो अल्लाह ने इस आयत में फरमाया कि जो अताअत करेगा अल्लाह की वो अताअत करेगा रसूल की, यानी जो शरीयत पर अमल करेगा, अल्लाह की बातें अल्लाह ने जो बताई हैं वो रसूल ने आके बंदों को बताई है ना आगे, तो अल्लाह ही की अताअत है, रसूल की अताअत दर हकीकत अल्लाह ही की अताअत है। और जो लोग करेंगे तो फिर अल्लाह ताला उनको इनाम अता करेंगे, और इनाम भी क्या होगा कि फिर उनको बताया जा रहा है कि रसूल की अताअत करेंगे उनको फिर जो है तो इनाम दिया जाएगा। और वो उन लोग, और इनाम क्या, खुशखबरी क्या है, वो उन लोगों के साथ होंगे अल्लाह अकबर, के जिन्होंने दुनिया और आखरत में, दुनिया आखरत में जिनके ऊपर अल्लाह ताला ने इनाम किया है, खास तौर पर आखरत में जिन पर अल्लाह का इनाम जिनको मिला है, अल्लाह फिर इन लोगों का साथ उन लोगों के साथ कर देगा। कितनी बड़ी खुशखबरी है। और कारकर्दगी क्या है? अल्लाह की अताअत और रसूल की अताअत करने वाले, रसूल के, अल्लाह और रसूल के खिलाफ जाने वाले नहीं, अल्लाह की और रसूल की अताअत करने वाले, उसकी शरीयत का पास रखने वाले जो हैं, जब वो दिल से ये करेंगे तो अल्लाह फिर इनाम देगा कि फिर उन्हीं के साथ अल्लाह ताला उनको रखेगा, उन्हीं का साथी बनाएगा जिनके साथ अल्लाह के इनाम मिले हैं, जिनको खास तौर पर आखरत में मिले हैं। तो यही बताया जा रहा है कि अल्लाह और रसूल की अताअत करें तो उनको भी जहां साबित कदमी मिलेगी यानी सबात मिलेगा, वहीं उनको ये खुशखबरी भी है कि उनको अंबिया के साथ, सिद्दीकीन के साथ, शुहदा के साथ और सालेहीन के साथ रखा जाएगा। उनको मिलेगा साथ किसका? नबियों का, सिद्दीकीन का, शुहदा का और सालेहीन का। ये कितना बुलंद मर्तबा चीज है और ये कितनी बड़ी बात है। तो इसमें देखिए कि लिस्ट है पूरी, मिन मिना नबीना, फिर से बस सिद्दीकीना व शुहदाई व सालेहीना, ये पूरी लिस्ट है। अल्लाह ताला ने कहा कि फिर जब तुम अल्लाह और रसूल की अताअत करोगे तो फिर ये लिस्ट सुन लो, फिर इनाम भी सुन लो कि जिनको मैंने पहले इनाम दिया और खास तौर पर आखरत के इनाम दिए, फिर ये लिस्ट पूरी जारी कर दी अल्लाह ने कि फिर इस लिस्ट के मुताबिक फिर तुम्हें भी ऐसे ही लोगों के साथ रखा जाएगा। और लिस्ट में सबसे पहले किसका जिक्र है? नबीहीन का, नबियों का जिक्र है, अंबिया का जिक्र है। तो ये
नबा से निकला है, नबा खबर को कहते हैं, ठीक है। तो फिर ये कि जो नबू है इसमें बुलंदी भी आ रहा है लफ्ज, तो नबी वो होता है कि जिसकी तरफ अल्लाह ने वही तो की होती है, ये नोट कर लें, नबी और रसूल का फर्क भी बता रही हूँ साथ में। नबी वो होता है कि जिसकी तरफ अल्लाह ने वही तो की होती है, लेकिन इसको शरीयत नहीं दी होती। शरीयत किसको दी होती है? रसूल को। लेकिन रसूल जो होता है वो साहिब शरीयत होता है, उसको मिलती है शरीयत। नबी अपने किसी भी पिछले नबी या साथी या फिर नबी की जो रसूल को पीछे जो शरीयत मिली हुई है वो उसी को फॉलो करता है, आगे अल्लाह के हुक्म को, वही जो अल्लाह ने हुक्म जारी कर दिया उसको आगे बढ़ाता है और फॉलो करता है। अल्लाह की वही तो उस पर आती है, लेकिन शरीयत जो है वो रसूल पर आती है। ये है नबी और रसूल का फर्क। तो रसूल जो है, ये याद रखिए कि वो नबी पर मुकद्दम होता है। क्यों? क्योंकि रसूल जो है वो रसूल भी होता है और नबी भी होता है, ठीक है। हर नबी रसूल नहीं होता, हर नबी रसूल नहीं होता, लेकिन हर रसूल जो है वो रसूल भी होता है और नबी भी होता है। हमारे नबी रसूल भी थे और नबी भी थे, ठीक है। फिर दूसरी चीज जो इस लिस्ट में आई है, जो इनाम अल्लाह ने दिया कि हमें तुम्हें उनका साथ रखूंगा, वो सिद्दीकीन की लिस्ट है। लिस्ट में दूसरा नंबर सिद्दीकीन का है, सिद्दीकीन का जिक्र है। बस सिद्दीकीन यानी जो खुद भी सच्चे थे और सच की तस्दीक भी करे, उसको सादिक कहते हैं ना, सच्चा, यानी खुद सच्चा भी हो और फिर सच की तस्दीक भी करे, और उसकी सारी जिंदगी सच का नमूना होती है, और कहीं भी झोल नहीं होता, कहीं भी झूठ नहीं होता, कहीं भी फरेब नहीं होता, कहीं भी फ्रॉड नहीं होता, बिल्कुल खरा सच्चा इंसान जो होता है ना वो होता है सादिक। तो फिर जो सिद्दीकीन थे, जो बहुत और आप देखिए कि ये कोई छोटा अमल नहीं है सच कहना, और फिर ऐसे लोग जो सिद्दीकीन, जो अल्लाह की नजर में सिद्दीकीन है, जो सच्चे हैं और सच को आगे बढ़ाते हैं और सच की गवाही भी देते हैं, फिर अल्लाह उनका भी साथ अता करेगा। और फिर उसके बाद अल्लाह ने लिस्ट में अगला जो नाम दिया है वह शुहदा, शुहदा, शुहदा का जिक्र कर दिया है। तो शहीद की जो जमा है उसको शुहदा कहते हैं। और आप ये देखिए कि इस जमीन में जो है ना उम्मत मुस्लिमा गवाह है। शहीद का दर्जा आपको पता है कितना बड़ा बुलंद होता है, कि शहीद मर के भी जिंदा है। तो अहले जो इल्म है वो कहते हैं ना कि शहीद क्या, अल्लाह की राह में जान देने वाला, अल्लाह की राह में जिसने अपनी जान कुर्बान कर दी वो शहीद है, तो कितना बड़ा रुतबा होगा। और आप देखिए कि यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम आपको उनका साथ अता करेंगे। तो इस जमीन में उम्मत मुस्लिमा गवाह है, मगर वही जो जो गवाही देंगे ना, जो गवाही देंगे वो नहीं जो उम्मत मुस्लिमा में शरीक तो हो और गवाही ना दे, यानी ये भी जरूरी है। फिर गवाही देने वाले जो हैं वो उलमा हैं, और फिर शहीद, उसको भी शहीद भी कहते हैं, जो अल्लाह के रास्ते में अपनी जान दे दे। और मतलब शाहिद जो होता है ना वो गवाह भी होता है। ये जो मैंने आपको पहले बात बताई ना कि एक तो शहीद जो अल्लाह के रास्ते में जान दे दे, और एक शाहिद जो उम्मत मुस्लिमा जो है ना वो गवाही भी दे, वो तो ऐसा मुसलमान जो सच की गवाही भी दे, और ऐसा ऐसा नहीं कि नाम से मुसलमान बना फिर सच की गवाही ना दे। तो उलमा जो है वो भी शाहिद में भी आते हैं, गवाही देने वाले उलमा है, और फिर शहीद जो अल्लाह के रास्ते में अपनी जान दे दे, अपनी जान कुर्बान कर दे, ये तो कितना मुश्किल काम है। ये तो इल्म इल्म हासिल करना और जो है जान दे देना कितना मुश्किल काम है, और शहीद के दर्जे तक पहुंचना। और दूसरा क्या अमल है कि इल्म हासिल करना, इल्म हासिल करना, और क्या एक एक तरह से रोज जान देने के बराबर है ना, कि जो इसमें वाकई परेशानियां वो सारी उठाए। तो इसमें वाकई उलुल इल्म है, इससे मुराद, ठीक है। तो इल्म में पुख्तगी हासिल जो करते हैं, खून पसीना एक करते हैं, मेहनत करते हैं, मुशक्कत करते हैं, इल्म हासिल करते हैं, वो भी इसी लिस्ट में आते हैं। और फिर अल्लाह को ये कितने प्यारे होते हैं, और अल्लाह कह रहा है कि जो मेरी और मेरे नबी की रसूल की अताअत करेगा फिर मैं उसको इनके साथ रखूंगा। और इस लिस्ट में वस सालिहीना में चौथा नंबर जो है, पहले नबी, फिर सिद्दीकीन, फिर शुहदा, और फिर सालिहीन का आ गया। साहले की जमा है, हर साहले जो है वो सिद्दीक, शहीद और नबी नहीं होता। साहले शख्स तो कोई भी हो सकता है, जरूरी तो नहीं है कि वो शहीद ही हो, जरूरी तो नहीं है कि वो नबी हो। साहले नेक, हर नबी जो होता है ना, अलबत्ता ये नोट कर ले, हर नबी जो होता है वो साले होता है, वो सिद्दीक होता है, और हर शहीद जो है वो जो साले होता है। शहीद जो है जाहिर है वो साले है, तो उसने अल्लाह के रास्ते में अपनी जान कुर्बान कर दी ना, और अगर वो नेकी की गवाही देता है तो भी वो साले, वो शहीद है, शाहिद है तो तब ना, और अगर वो नबी है तो वो साले है तो। लेकिन बाकी जो है ये मैंने आपको डिटेल भी साथ में बता दी कि और ये जो लिस्ट है ना, वन नबी जीन अमिनन नबी जीना व सिद्दीकीना व शुहदाई व सालेह, आम लफ्जों में बता दूं कि अल्लाह कह रहा है कि जो अल्लाह की और रसूल की अताअत करेगा, व मन युति अल्लाह व रसूल, यानी अल्लाह की अताअत के साथ
रसूल की अतात करेगा। कैसे? शरीयत वही जो अल्लाह ने भेजी है, शरीयत रसूल के जरिए, उस पर जो अमल है ना, वो दरअसल अल्लाह की अतात और रसूल की अतात है। जिस पर मैं बार बार जोर दे रही हूँ कि अल्लाह के हुक्मों के ऐन मुताबिक अमल करना अल्लाह की अतात और नबी की, रसूल की अतात है। और फिर इनाम क्या है? फउलाइका, तो यही वो लोग हैं जो, कौन लोग? जो शरीयत पर अमल करेंगे और अल्लाह के और अल्लाह के रसूल की अतात करेंगे। तो कौन है वो लोग और उनको क्या इनाम देगा अल्लाह? उनको वो इनाम देगा सॉरी, जो नबियों को मिला, जो सिद्दीकीन को मिला, जो शुहदा को मिला और सालिहीन को मिला, इनका साथ मिलेगा उनको। और वहसुना उलाइका रफीका, ये आयत जो है ना, वहसुना उलाइका रफीका, अल्लाह और रसूल की अतात का फायदा जो है ना, इसमें खास तौर पर इस जुमले में बताया जा रहा है कि ऐसे नेकोकारों की फिर कंपनी नसीब होगी तुम्हें, फिर इनके साथ रहोगे। अल्लाह ऐसे दोस्तों की, इन दोस्तों की तारीफ कर रहे हैं अल्लाह। अल्लाह की नजर में नबी कितने प्यारे हैं, सिद्दीकीन कितने प्यारे हैं, शुहदा कितने प्यारे हैं, और सालिहीन, और कहां अल्लाह और रसूल की अतात करने वाले ने कहां इतने बड़े दर्जे पा लिए कि अल्लाह ने कहा कि तुम्हें उनकी कंपनी नसीब होगी। ये उन दोस्तों की तारीफ करते हुए अल्लाह ताला ने बताया है। तो ये जो आयत है ना, सिरातुल्लज़ीन अनअमत अलैहिम की वजाहत है, जो हम कहते हैं ना सूरह फातिहा में, हम पढ़ते हैं ना कि सिरात अल्लज़ीन अनअमत अलैहिम, कि अल्लाह तू हमें ऐसे लोगों में शामिल फरमा जिन पर, जो तेरे इनाम याफ्ता लोग हैं। हम जब भी नमाज पढ़ते हैं, उसमें भी हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं, हम ये वाला या ये वाला जो पार्ट पढ़ते हैं ना, सिरात अल्लज़ीन, हमें उनके रास्ते पे चला, जो इनाम याफ्ता है। कौन है इनाम याफ्ता? यही है तो है इनाम याफ्ता, जो नबी हैं, जिन्होंने आखिरत के इनाम पाने, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन, ये नेक लोग जिन्होंने अल्लाह के बहुत अजर पाए दुनिया में, फिर आखरत में भी, आखरत में ज्यादा। तो हम तो हर रोज इसके लिए दुआ करते हैं ना, सिरात अल्लज़ीन अनअमता अलैहिम। अब जब आप ये पढ़ेंगी ना, तो आप याद रखिएगा कि आप इनका साथ मांग रही हैं। तो उसकी वजाहत ये है कि साथी जो होता है ना, जो साथी होता है, जो हर वक्त साथ होता है, वो उसके उसकी कंपनी होती है, वो साथ होता है ना। बल्कि वही साथी होता है ना कि जिसका मिशन भी एक हो। सिर्फ साथ होना साथी नहीं होता, मिशन एक होना चाहिए उनका, उनकी उनकी जो तवज्जो की मरकज है, और उनकी जो हासिल हसूल है, और जो उनका जो मकसद है, वो एक होना चाहिए। वो होता है असल में साथी, ठीक है? जो सिर्फ साथ गुजारे और दोनों के रास्ते अलग हों, दोनों की सोच अलग हो, दोनों का अमल अलग हो, वो साथी नहीं होता। सिरात अल्लजीना अनमत अलैहिम में उन लोगों का साथ मांगा जा रहा है ना। और वो, और इस आयत में अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि मैं तुम्हें नबियों का, सिद्दीकों का, शुहदा का और सालिहीन का साथ, वह हसुना उलाई का रफीका, भी कितने अच्छे लोग, अल्लाह कितनी तारीफ फरमा रहे हैं, कितने अच्छे लोग हैं ये सब लोग, दोस्त, अल्लाह हु अकबर। जिनका मिशन एक होता है, वो फिर अच्छे दोस्त होते हैं। तो जिनकी सोच एक जैसी हो, खा वो हजारों मील दूर भी रह रहे होते हैं ना, बाज लोग हजारों मीलों के फासले होते हैं, लेकिन उनका जो है तो वो कुर्ब इलाही, उनका जिंदगी का मकसद, उनकी सब चीजें एक ही होती है, उनके दिल में जो मोहब्बत होती है अल्लाह से और अल्लाह की अतात की, रसूल की। और ये जरूरी नहीं है कि लोग जिस्मानी तौर पर करीब हों तो वही साथी होंगे, ये मैं दोबारा वाजे कर रही हूँ। और फिर ये कि आप ये देखिए कि अगली आयत भी इसी में है कि जालिका जालिकल फदलू, ये फजल है, आयत नंबर 70 को भी देख लें साथ ही, जालिका जालिकल फदलू, ये फजल है, मिनल्लाही, अल्लाह की तरफ से, वह कफा, और काफी है, बिल्लाही, अल्लाह अलीमा, इल्म वाला। ये आयत नंबर 70 70, जालिकल फदलू मिनल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह फरमा रहे हैं ये अल्लाह की तरफ से फजल है, ये अल्लाह की तरफ से खास फजल है, इस मुकाम पर पहुंचना और फिर ऐसे लोगों का साथ नसीब होना, ये अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ा इनाम है। अल्लाह ताला ने ये भी बात वाजे कर दी साथ कि इसको अपना कमाल मत समझना कि आप अपने कमाल से ये चीज पाली, नहीं, ये अल्लाह का खास करम है, ये अल्लाह का खास देन है, अता है, शर्फ है, इनाम है। जालिकल फजलु मिनल्लाह, ये फजल है अल्लाह की तरफ से खास। और वकफा बिल्लाही अलीमा, अल्लाह काफी है, जानने वाला है, उसे अपने फजल पर, उसको अपने जो उसके फजल का मुस्तहिक है, उसको वो देता है, उसको सब इल्म है, वो उसके लिए खुद फैसले फरमाता है ना अल्लाह। अल्लाह काफी है, जानने वाला है, उसे अपने फजल किस पर करना है और किस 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 पर नहीं करना, और कौन उसका मुस्तहिक है और कौन मुस्तहिक नहीं है, ठीक है? तो ये
जो है आयत नंबर 70 यहाँ पर कंप्लीट हो रही है, उसी आयत नंबर जो 69 है ना, उसमें मैं एक बात आपसे और करती चलूँ कि हजरत आयशा की हदीस में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से पहले जब कोई नबी बीमार होता उनके मुताबिक, या मजल मौत में मुब्तला होता, तो उसको इख्तियार दिया जाता था कि दुनिया में रहना चाहते हैं या आला इलियीन में, आला यानी अच्छी रूहों में जाना चाहते हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वक्त आखिर आया ना, जब उनकी तबीयत खराब हुई हजरत आयशा के मुताबिक, तो हजरत आयशा फरमाती हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये आयत पढ़ते सुना। कौन सी आयत? नंबर 69, 69। कहती हैं कि जब मैंने ये आयत सुनी, ये आयत जो 69 जो है, वमन युति इल्लाह व रसूल फाउलाइका मअ अल्लजीना अनअम अल्लाह, जो अल्लाह और रसूल की अतात करेगा तो यही वो लोग हैं कि उनके साथ अल्लाह ताला फिर इनाम का मामला फरमाएंगे, और उनका साथ नबियों के साथ, मिनन नबीयीन व सिद्दीकीन व शुहदाई व सालिहीन, के फिर नबियों का और शुहदा का और सिद्दीकीन का और सालिहीन का साथ अता होगा। ये जो 69 वाली आयत है ना, तो नबी करीम हजरत आयशा के मुताबिक जब उन्होंने हजरत आयशा फरमाती हैं कि आपको ये आयत पढ़ते सुना, इस ये आयत नंबर 69, और कहती हैं कि जब मैंने ये आयत सुनी तो मुझे पता चल गया कि अब आप जिंदा नहीं रहेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आला इलियीन की कंपनी को पसंद किया है। कौन सी कंपनी को चूज किया है? नबियों की, सिद्दीकीन की, शुहदा की, सुहालीन की। तो अब फिर आपने वो कंपनी पसंद कर ली है। तो ये हजरत आयशा कहती है कि मुझे अंदाजा हो गया था, और फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात भी हुई। तो जहां भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का तذکرہ आता है, आखिरी वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान पर यही अल्फाज थे। कौन से? आयत नंबर 69, वमन युति इल्लाह व रसूल, यु जिस अल्लाह रसूल की अतात, वमन युति इल्लाह व रसूला फाउलाइका, तो यही लोग, मअ अल्लजीना अनअम अल्लाह अलैहिम मिनन नबियीन व सिद्दीकीन व शुहदाई व सालिहीन व हसुना उलाइका रफीका। जहां भी आपकी वफात का तذکرہ आता है तो याद रखिए, इसको नोट कीजिए अपने पास, कि आखिरी वक्त में आपकी जुबान पर ये अल्फाज थे। और फिर खास तौर पर ये कि ये जो अल्लाहुम्मा बिरफीक अल आला, हजरत फातिमा जो है, हजरत आयशा ने फरमाया कि ये था। तो आप ये देखिए कि जो अच्छे रफीक हैं, कितने अच्छे ये रफीक हैं, नबी, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन, और ये अल्लाह ताला अता करेगा। किन लोगों को ये इनाम, किन लोगों को उनका साथ अता करेगा इनाम के तौर पर? उन लोगों को जो अल्लाह और रसूल की अतात करेंगे। और फिर आखिरी हमारी इस मजमून की, जो आखिरी इस मजमून की आखिरी आयत, जो हमारा मजमून चल रहा है आयत नंबर 70 के बाद, फिर 71 से हम नए मजमून पे जाएंगे। जालिकल जालिकल फजलु मिन अल्लाह, ये फिर अल्लाह का फजल है, उसकी तरफ से खास, वो जिसको चाहे अता करे, और वो जानता है कि कौन इसका मुस्तहिक है और कौन मुस्तहिक नहीं। ये किसी बंदे का कमाल नहीं है कि उसको ये दर्जे मिले, ये किसी बंदे का कमाल नहीं है। अल्लाह ने वाजे कर दिया कि आप ये नहीं समझना कि आप किसी बंदे की रियाजतों और किसी बंदे के अमाल, या नहीं, ये अल्लाह का खास फजल, अल्लाह की रहमत है। वकफा बिल्लाही अलीमा, और वो काफी है अल्लाह, उसको अल्लाह ही इल्म रखता है ना, अलीमा इल्म वाला, सारा इल्म अल्लाह को है, अल्लाह जानता है अपने इल्म की, जो सबसे ज्यादा इल्म रखता है वो अल्लाह है, अल्लाह को पता है सब कुछ। तो ये अल्लाह जिसको सब जानते हुए जिसको चाहे अपना ये फजल अता करेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको उन लोगों में शामिल फरमाए जो अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की अतात करते हैं, और अल्लाह ताला हमें भी इस इनाम का मुस्तहिक बनाए, और अल्लाह ताला हमें भी आखरत में नबियों का और सिद्दीकीन और शुहदा और सालिहीन का साथ अता फरमाए। और यकीनन ये अल्लाह का फजल है, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको और हमारे बुजुर्गों को और हमारे आने वाली नस्लों को भी, तमाम मोमिन मुसलमानों को, मर्दों औरतों को, सबको ये फजल अता करे, और हम सब पर अपना ये फजल सलामत रखे। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।